हरिकेश जी, आपको किसी ने कॉल किया है, कृपया करके अपना फोन उठा लीजिए। कोई आपको दिल से याद किया है। हेलो मिस्टर हरिकेश जी, प्लीज पिक अप द कॉल। हरिकेश जी, आप कहाँ पर हैं? अभी तक अपना फोन नहीं उठाया है, कृपया करके अपना फोन उठा लीजिए वरना कॉल कट जाएगा आपका।